आज की रेसिपी है मुगो सीजा नमस्कार बनाते हैं या मीठी मूंग। बनाने के लिए लेते हैं सामग्री। साबुत मूंग आधा कप धोकर भिगो के इसके सात घंटे लिए छोड़ देते हैं। छह सात घंटे के बाद भिगो हुए मूंग को दोबारा धोकर एक बर्तन में रखते हैं। एक चम्मच घी एक पतीला में धीमी आंच पे गरम करते हैं अब एक तेज पत्ता दो हरी इलाइच उसमें डालकर इसे हल्का सा धीमी आंच पे फ्राई कर लेते हैं अब ये फ्राई हो गया उसमें साबुत मूंग डालते हैं जो भिगो के रखे हैं अब इसमें इसको हम हल्का सा फ्राई करते हैं और फ्राई करके इसमें हम अभी पानी डालेंगे 300 सौ एम अब इसको कुकर में भी उबाल सकते हैं लेकिन हम खुला कर रहे हैं और इसको अगर हम लकड़ी की चूल्हा में बनाते तो और स्वाद बढ़ाता धीमी आंच पे इसको पका लिए तब तक जब तक ये मूंग अच्छे से पक ना जाए हो गया है मूंग अब लगता है इसमें हम दूध अब डालेंगे 750 सौ पचास दूध अब ये दूध डालने के बाद इसमें हम डालेंगे शक्करकंदी आधा शक्करकंदी है उसे हम टुकड़े में काट लिए हैं अब इसको इसके साथ पकाएंगे क्या होगा शक्करकंदी डालने से एक तो मिठास देगा हमारे मुंह को और भी स्वाद बढ़ाएगा अब अदरक एक टुकड़ा बारीक काट लिए और इसमें डाल देते हैं ये अदरक की स्वाद बहुत अच्छा बढ़ाएगा ये इस मुंह को अब एक उबाल लाने तक हम अच्छे से इसको आधे से ढक दिए और इसको पकने तक छोड़ देते हैं अब हो गया इसमें हम डालेंगे गन्ना गन्ना अब डाल रहे हैं और गन्ने को भी पूरा पकाना है अच्छे से ढककर छोड़ देते हैं देखते हैं हमारा गन्ना मूंग शक्करी अच्छे से पका है कि नहीं हाँ ये अच्छे से हो गया है अब डालते हैं नारियल कटे हुए फ्रेश दो बड़े चम्मच अब इसे डालकर थोड़ी और देर पकाएंगे नारियल के स्वाद भी जानी चाहिए इस दूध के साथ इसको हो गया अब डालते हैं फ्रेश कूटे हुए ये काली मिर्च की पाउडर ज घिसे हुए नारियल भी एक चौथाई कप एक बनाना इसे सबको डालकर अच्छे से मिला लेते हैं अब एक बड़े चम्मच घी भी डालेंगे देखिए अब ये हमारा मुगसीजा जो है बन के तैयार है इसमें थोड़ी सी हम अब नमक डालेंगे सेंधा नमक हम डाले हैं आप नमक भी डाल सकते हैं लेकिन सेंधा नमक डालकर हम इसको खूब स्वादिष्ट है ना गुड़ के यूज किए ना चीनी की फिर भी हमारे मूंग बन गई मिट्टी मीठी मूंग बन के तैयार है जो उड़िया में मुगो सीजा बोलते हैं खूब स्वादिष्ट है एक एक टुकड़ा जो है गन्ना आपके मुंह में आएगा और आप चबाते जाएंगे जितना चबाएंगे उतना सेलिभा आपका निकलेगा और आपका खाना इतने अच्छे से डाइजेशन होगा ऐसे सुंदर सुंदर रेसिपी के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना